अगर आपके पास इस तरह की खाली बोतल है तो उसको बोतल को कभी मत फेंकिएगा। तो उसके बोतल पर मौजूद जो ढक्कन है उससे एक कमाल की चीज़ बनेगी और आपकी जो मुश्किल है वो आसान हो जाएगी। जस्ट आपको एक बोतल का ढक्कन लेना है और कावये की मदद से एक सुराख कर लेना है। अगर आप चाहें तो किसी भी इस तरह की बारीक चीज़ से कोई भी छोटा-सा सुराख कर सकते हैं। आपने ढक्कन के बिल्कुल इस तरीके से दरमियान में से आपने एक सुराख करना है। आपने ज़्यादा बड़ा सुराख नहीं करना, इतना ही सुराख करना है जितना कि मैंने किया है। बस इस तरीके से एक छोटा-सा सुराख करना है। बस इसके अंदर से जब हम कोई धागा वगैरह या कोई भी चीज़ इसमें डाले तो आसानी से जा सके। तो मेरे पास यहाँ पे बारीक इलास्टिक है, छोटा-सा इलास्टिक आपने लेना है। अगर आपके पास छोटा इलास्टिक का टुकड़ा है तो उसको कभी मत फेंकिएगा। जस्ट आपने एक छोटा-सा इलास्टिक का टुकड़ा लेना है और उसको आपने इस तरीके से गिरा लगा देनी है। आपने बिल्कुल अच्छे तरीके से इसकी मजबूती से गिरा लगानी है ताकि ये खुले ना। इसकी जब हम टाइटली इसको गिरा लगा लेंगे, कोई भी बारीक सी चीज़ लेकर उसकी मदद से हम इस जो हमने सुराख किया है बोतल के ढक्कन में से, उस सुराख में से ये इलास्टिक को गुजारेंगे। जब आप इस इलास्टिक को इस सुराख में से गुजारेंगे तो ये एक कमाल का छोटा सा ऑर्गेनाइजर तैयार हो जाएगा और आपके लिए बहुत हेल्पफुल होगा। बस आपने एक बोतल का ढक्कन लेना और इसमें से इलास्टिक को गुजारना है और ये एक कमाल की चीज तैयार हो जाएगी। आप सोच रहे होंगे इसका हम क्या करेंगे। इसके बहुत ही अनगिनत फायदे हैं। आप इसको मुख्तलिफ फायदों में इस्तेमाल कर सकते हैं। खास तौर पर अगर आपके घर में कोई लीड है, बिजली वाली तार है, तो उसको फोल्ड करना है। इस तरीके से फोल्ड करना है, ये कभी नहीं बिखरेगी, जहां मर्जी रख दे और ना ही ये खुली होगी, ना ही इस पर गिरा वगैरह लगेंगे। सो इस तरीके से आपने तार को फोल्ड करना है, बिल्कुल छोटा सा फोल्ड करना। आपने छोटा सा फोल्ड जब आप इसको कर लेंगे तो इसी बोतल के ढक्कन का हम इस्तेमाल करेंगे। इस छोटे से मिनी ऑर्गेनाइजर का इस्तेमाल करके इसको हम परफेक्टली इसको तय लगाकर और इसको फोल्ड करके आसानी से कहीं भी रख लेंगे। सो आपने जस्ट इसके ऊपर ये इस तरीके से कवर करके और एक छोटे सी इसके ऊपर आपने बोतल के ढक्कन के साथ इसकी गिरा लगा देनी है। अब आप इस लीड को कहीं मर्जी रख लें, जहां मर्जी फेंक दे, ये खुलेगी नहीं और ना ही ये इसमें सिलवटें आएंगी। आप इसको आसानी से यूज भी कर सकेंगे। इसी छोटे से ऑर्गेनाइजर का एक और फायदा आपको बताती हूँ। आपके घर में इस्त्री मौजूद होती है और आप कहीं भी रख सकते हैं। अगर इस तरह रखते हैं तो वो इस्त्री रखी हुई बुरी लगती है। सो गाइज मैं यहाँ पे इसकी तार को अच्छे तरीके से फोल्ड करूंगी। बिल्कुल छोटी सी हमने इसकी फोल्डिंग की तय लगानी है। फोल्डिंग की तय लगा के इसी ढक्कन को हमने इस तरीके से, जिस तरीके से मैं कर रही हूँ, बिल्कुल आपने इस तरीके से इसको ढक्कन के साथ बांध देना है। अब ये तार ना ही इधर उधर बिखरेगी, बहुत आसानी के साथ आप इसको कहीं भी रख सकते हैं और देखने में भी अच्छी लगती है। और ये अच्छी माओ की, अच्छी बेटियों के ये छोटे छोटे टिप्स हैं, आप इसको जरूर ट्राई कीजिएगा। अगर ये वाली टिप आपको पसंद आई हो तो मुझे कमेंट्स में जरूर बताइएगा। आज की इस वीडियो में मैं आपको बर्तन धोने वाले साबुन की हैक बताऊंगी। ये हैक बहुत कमाल की, आप इसको जरूर ट्राई कीजिएगा। मैं इसको जब भी बर्तन धोने वाला साबुन घर में लाती हूँ तो इस तरह से 3 से 4 या 5 इसकी चिक्कियां ले आती हूँ और उसके साथ एक छोटी सी हैक करती हूँ, जिससे जो साबुन है वो कम घुलता है और बहुत ज्यादा दिनों तक चलता है। और ये आपने इसको जरूर फॉलो करना है। तो इसके लिए हमने क्या करना है, सबसे पहले आपने साबुन को साइडों से इसका कवर काट देना है। कवर काटने के बाद इसके दोनों साइडों को अलग कर लेना है। एक साइड को आपने साबुन के नीचे रख कर आपने लेने हैं रबड़। बिल्कुल आपने 2 रबड़ लेने हैं और रबड़ आप दोनों बिल्कुल साबुन के बराबर के हिसाब से आपने इसकी कटिंग कर लेनी। कटिंग करने के बाद इस कवर की जो साइडें हैं वो थोड़ी सी बड़ी होनी चाहिए और फिर आपने इस साबुन के ऊपर कागज में तो आपने 2 रबड़ इसके ऊपर बांध देने। इसी तरह से हम एक और साबुन लेंगे और इसको कवर उतार देंगे और जो दूसरा हमने कवर काटा हुआ था वो इस साबुन के बराबर से काट कर और इसके ऊपर 2 रबड़ बांध देंगे। इसी तरीके से अगर आप इस तरीके से इसके ऊपर रबड़ बांध देंगे, जो आपका साबुन है वो जाया नहीं होगा और आपके पैसों की भी बचत हो जाएगी और आपका जो साबुन है वो ज्यादा देर तक चलेगा। इस तरीके से आप इसको बनाकर अपने घर में रख लें और सारे, और जब भी आपको जरूरत हो आप इस्तेमाल कर सकते हैं। उम्मीद करती हूँ ये वाली हैक आपको पसंद आई होगी। सो गाइस अगर आपको ये वाली हैक पसंद आई हो तो मुझे कमेंट्स में जरूर बताइएगा। अक्सर हमारे घर में जो डब्बे होते हैं वो बड़े होते हैं और इनमें जब हम सामान डालते हैं या कुछ भी चीज डालते हैं तो वो चम्मच से निकालनी मुश्किल हो जाती है, क्योंकि वो चीज नीचे चली जाती है। जब इसकी थोड़ी मिकदार रह जाती है तो इसको निकालना मुश्किल होता है। सो आपने इस तरीके से डब्बे से कोई भी चीज निकालनी हो, आपने चम्मच का इस्तेमाल नहीं करना। आपने करना है स्टील का जो मिक्सर हमारे घर में अक्सर मौजूद होता है हमारे किचन में, आपने इसका इस्तेमाल करना है। आपने बिल्कुल इस तरीके से इसको घुमाकर और आसानी से इस चीज को, ये गरी का बुरादा है, ये आप देख सकते हैं कितना ज्यादा मिकदार में आया है। अगर मैदा हो, आटा हो, कोई भी चीज हो, स्टील के मिक्सर को आपने इसके अंदर घुमाना है और घुमा के आपने जो चीज निकालनी है आप आसानी से निकाल सकते हैं और बहुत आसानी से और ज्यादा मिकदार में आप निकाल सकते हैं। सो अगर आप चाहें तो इस हैक को जरूर ट्राई कीजिए और मुझे कमेंट्स में बताइएगा कि ये वाली हैक आपको कैसी लगी।
अगर आप इस वॉशिंग मशीन को ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन की तरह इस्तेमाल करना चाहते हैं, अगर इस्तेमाल करना चाहते हैं तो ये वाली वीडियो आप लोगों के लिए बहुत हेल्पफुल होगी। सो आपने क्या करना है, सबसे पहले आपने जो कपड़े हैं वो वॉशिंग मशीन में डालने हैं, सर्फ डाल के इसको अच्छी तरीके से 2 चक्कर देने। 2 चक्कर देने के बाद आपने इसको निकाल के आपने ड्रायर में डाल देना है। मैं आपको 2 तरीकों से कपड़े धोना सिखाऊंगी। सो गाइस, आपको दोनों तरीके ही बहुत ज्यादा पसंद आएंगे। सबसे पहला जो मैंने तरीका मैं आपको बताने जा रही हूँ वो ये है कि आपने कपड़े वॉशिंग मशीन में डालने, सर्फ डाल के, और जो कुछ आपने इस वॉशिंग मशीन में डालना है कपड़ों को नीट करने के लिए, आप वैसे ही सर्फ वगैरह और सिरका वगैरह जो चीज भी इस्तेमाल करते हैं वो आपने इसमें डाल के और इसको 2 चक्कर लगाकर फिर आपने इस जो कपड़े हैं वो ड्रायर में डाल देने हैं। ड्रायर में डालने के बाद आपने वॉशिंग मशीन में दोबारा से फिर कपड़े डाल देने हैं ताकि वो उनको आप 2 चक्कर दे सकें और वो कपड़े अच्छी तरीके से धुल जाए। सो यहाँ पर पाइप लगाकर आपने ड्रायर मशीन में ही कपड़े धोने हैं। जी हाँ, जब आप ड्रायर मशीन में कपड़े धोएंगे सो जो कपड़े हैं वो बहुत आसानी से धुल जाते हैं, साफ हो जाते हैं। बिल्कुल आपको ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन वाली ही फीलिंग आएगी और कपड़े धोना भी आसान होगा। स्पिनर में कपड़े धोने का एक फायदा तो ये है कि जो पानी है वो जो फर्श है वो साइडों पर नहीं गिरेगा, आप आसानी के साथ जो वो है वो कपड़े धो सकते हैं ड्रायर मशीन के अंदर। तो मैंने यहाँ पर ड्रायर मशीन में धो लिया। धो लेने के बाद मैंने इसके 2 पूर बना के धो लिए थे। अब वो वाले कपड़े भी मैं इसमें डालकर आपको अच्छे से स्पिनर कर लूंगी। जो कपड़े हैं वो नीट एंड क्लीन होंगे और साफ सुथरे होंगे। बिल्कुल ऑटोमेटिक मशीन वाली ही फीलिंग्स आई है। सो आप जरूर इसको ट्राई कीजिएगा। सो आपने छोटे छोटे पूर बनाने हैं और इसको वॉशिंग मशीन से निकाल कर आपने इसको ड्रायर में डालकर और इसको धो लेने के बाद इसी ड्रायर में ही आपने इसको रख के रखना है और इसको स्पिनर करके आपने इसको फिर धूप में डाल देना है। यकीन जाने ये तरीका बहुत आसान है। जो आपके कपड़े हैं वो नीट एंड क्लीन होंगे और इसको धोना भी आसान होगा और वो भी बिना ज्यादा पानी की जाया किए के। बहुत आसानी से आप इन कपड़ों को वॉश कर सकते हैं और ये बहुत ही हेल्पफुल तरीका है। तो यहाँ पर मैंने जो कपड़े हैं वो अब ड्रायर से निकाल लेने हैं। ड्रायर से कपड़े निकालने के बाद मैं आपको इसका दूसरा तरीका बताती हूँ। दूसरा तरीका भी बहुत ईजी। आपने जस्ट वॉशिंग मशीन में पानी डालना है। पानी आप अपनी मर्जी से डाल सकते हैं, चाहे तो पहले डाल लें चाहे तो बाद में। मैंने बेडशीट को सर्फ में डालकर 2 चक्कर देके बहुत अच्छे तरीके से इसको निकाल लिया। निकाल लेने के बाद फिर इसको मैं अब वॉशिंग मशीन में डाल रही हूँ साफ पानी के अंदर, ताकि बेडशीट है वो बिना रगड़े और बिना वजन उठाए आप आसानी के साथ इनको धो सकें। अगर आपके पास भारी बेडशीट्स हैं और वो बड़े बड़े कपड़े हैं उनको धोना मुश्किल है तो आपने क्या करना है, सबसे पहले आपने एक टब में इन कपड़ों को निकाल लेना है जिसमें पानी मौजूद हो। उसमें से निकाल के आपने वॉशिंग मशीन में पानी डाल के इसमें आपने बेडशीट्स डाल देनी है। बेडशीट्स डाल के आपने इसको छोटा सा इसका चक्कर देना, तकरीबन 1 मिनट के लिए। आप इसको जब चक्कर पर लगा देंगे तो ये कपड़े के अंदर से सर्फ गंदा मैला पानी निकल जाएगा और वो बेडशीट बहुत आसानी के साथ साफ हो जाएंगी। और जो बेडशीट है उनको धोना भी आसान है। एक चक्कर छोटा सा 1 मिनट के बाद आपने फिर जो वॉशिंग मशीन है उसका पानी निकाल देना। इसे वॉशिंग मशीन से निकाल कर आपने डायरेक्ट ड्रायर में डाल देना है। ड्रायर में डालने के बाद आपने इसको बहुत अच्छे तरीके से ड्राई करके और फिर आपने इसको धूप में डाल देना है। अब ये तरीका भी आपको यकीनन पसंद आया होगा। अगर ये वाला तरीका आपको पसंद आया हो तो मुझे कमेंट्स में जरूर बताइएगा। ये बिल्कुल ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन जैसे ही कपड़े धुले होंगे और साफ सुथरे निकले हुए होंगे। अगर मेरे चैनल पे नए हैं तो मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। अपना ख्याल रखिएगा। टेक केयर। अल्लाह हाफिज।